तो स्कूल नहीं जाके केकड़ा मारने गया था। आजा तेरे को बताता हूँ। मम्मी मेरे को छोड़ दो, लग रहा है। मैंने तुझको मना किया था ना उस तालाब में जाने के लिए। उस तालाब में सांप भी चुरे थे, तू उधर क्यों गया? चल अभी मेरे बच्चे शर्ट पैंट पहन ले और स्कूल चला जा। मम्मी मेरे को कुछ पैसे दे दो, मैं स्कूल के आने के बाद खा लूंगा। बेटी ये ले और स्कूल आने के बाद खा लेना। तुम